डोंट मिस इट, डोंट मिस इट। आई अगेन से डोंट मिस इट। स्टार्ट होने वाला ये। हेलो, नमस्ते, राम राम, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त अनूप मैनी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल एकेएम व्लॉग्स। सो फ्रेंड्स, आज हम हैं गौरीकुंड जाने के लिए भरमौर में। एंड भरमौर से 4 दिन हो गए हमें वेट करते हुए। हेलीकॉप्टर की उड़ानें जो है वो चल नहीं रही थी। फॉर्चुनेटली हम सुबह से आज तकरीबन 4 बजे के उठे हुए हैं और अब शाम के बज रहे हैं 4। मौसम बहुत ख़राब था, बैड वेदर था, दैट्स वाई जो उड़ानें हैं वो नहीं चल रही थी। एंड हेलीकॉप्टर जो है वो रिसेंटली स्टार्ट हो रहा है और अभी हम आपको लेके जाएंगे थोड़ी देर में हेलीकॉप्टर की राइड पे जो सीधी जाती है भरमौर से गौरीकुंड के लिए। गौरीकुंड वैसे जो एरियल डिस्टेंस है वो 6 या 7 किलोमीटर का होगा, लेकिन जो रोड डिस्टेंस है वो 13 किलोमीटर का होगा। सो हेलीकॉप्टर स्टार्ट होने वाला है, मैं आपको अभी दिखाता हूँ। इस बार 2019 में इसका किराया जो है उन्होंने रखा है 2750 पर पर्सन और हम लोग जा रहे हैं 3। हो सकता है हमारी फैमिली में जो 2 बंदे हैं वो किसी और हेलीकॉप्टर में शिफ्ट करें या थोड़ी देर बाद बफरिंग हो। सो अभी हम जा रहे हैं यहाँ से सीधा गौरीकुंड के लिए। बैड वेदर क्लियर हो चुका है, फॉर्चुनेटली भगवान भोलेनाथ ने हमारी सुन ली है। सो वी आर गोइंग, सी यू देयर, ओके। डोंट मिस इट, डोंट मिस इट। आई अगेन से डोंट मिस इट। स्टार्ट होने वाला ये। ये 4 दिन के बाद आज पहली बार स्टार्ट हो रही है हेलीकॉप्टर की राइड। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ को नहीं चला। ये 4 दिन के बाद हेलीकॉप्टर की राइड स्टार्ट हो रही है। यहाँ से 4 दिन से सस्पेंडेड थी और आज देखिए आपको मैं पिलग्रिम्स का जो जोश है वो दिखाता हूँ। लुक एट द स्पीड, लुक एट द स्पीड।
सो फाइनली वी हैव रीच्ड गौरीकुंड और 6 मिनट की राइड थी। बहुत टेम्परेचर में फ़र्क है, नीचे में आलमोस्ट 20 to 22 था भरमौर में, और इस टाइम यहाँ पर मेरा ख्याल है 5 to 6 होगा। जो फीलिंग आ रही है, हाथ फिर से यहाँ पे सुन्न हो रहे हैं, ठंड लग रही है हाथों को। और मैं आपको बताना चाहता हूँ जो लेग्स हैं वहाँ पे बिल्कुल ठंड नहीं लग रही थी भरमौर में, और यहाँ पे लेग्स में पूरी ठंड लग रही है। 6 मिनट लगे हमें राइड में। औसम व्यू था, बहुत प्यारा था। 4 दिन से यात्रा जो है रुकी हुई थी, और इनफैक्ट हमने आज यहाँ पर लैंड किया है। थैंक यू सो मच। अभी आगे चलते हैं मणिमहेश, और एक बार मैं आपको मणिमहेश कैलाश के दर्शन करा देता हूँ। जो यहाँ से कैलाश पीक के दर्शन हो रहे हैं। इस द मणिमहेश कैलाश पीक, जो गौरीकुंड हेलीपैड से आप सबको दर्शन। मणिमहेश कैलाश पीक के दर्शन मणिमहेश झील से। आई होप कि आपको घर बैठे हुए दर्शन बहुत अच्छी तरीके से हुए होंगे, और कीप सब्सक्राइबिंग माई चैनल। आप लोगों का बहुत प्यार मिल रहा है मेरे को। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।